हेलो दोस्तों, यूट्यूब जीवन संजीवनी आयुर्वेदा में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक करने के लिए व किसी भी प्रकार की खांसी को ठीक करने के लिए चमत्कारी औषधि के बारे में आपको बताएंगे दोस्तों, जिसका नाम है काला बासे का पौधा। दोस्तों, काले बासे के पौधे से आप किसी भी तरीके की पुरानी से पुरानी खांसी जैसे मलगम वाली खांसी, सूखी खांसी या काली खांसी को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, इस चमत्कारी पौधे को हम अपने घरों में ज़रूर लगाएं। दोस्तों, गमलों में ज़रूर लगाएं। यह पौधा काले बासे का एक ऐसा पौधा है जिससे हमारे शरीर के अंदर खांसी को जड़ से समाप्त कर देता है। दोस्तों, काले बासे के पौधे के पत्तों से हमें एक आयुर्वेदिक नुस्खा तैयार करना है दोस्तों, जिसके इस्तेमाल करने से हमारी पुरानी से पुरानी खांसी या किसी भी प्रकार की काली खांसी या सूखी या मलगम वाली खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। दोस्तों, आपको काले बासे के पौधे के पत्ते को तोड़ना है और पत्तों को तोड़ करके हमें इनकी राख बना लेनी है। दोस्तों, आग की सहायता से हमें तवे पर या किसी भी प्रकार से काले बासे के पत्तों की राख बना करके हमें शहद लेना है। आधा चम्मच शहद के साथ उस राख को मिलाने से और 2 से 3 बूंद अदरक की शहद के अंदर डालकर दोस्तों हमें आधा चम्मच सवेरे, आधा चम्मच दोपहर को, आधा चम्मच शाम को हमने लेनी है खुराकें। दोस्तों, इन तीनों टाइम काले बासे, अदरक और शहद के इस्तेमाल करने से हमारी 2 से 3 दिन तक इस्तेमाल करने से दोस्तों खांसी जड़ से समाप्त हो जाती है। दोस्तों, इस नुस्खे के साथ साथ दोस्तों हमें परहेज भी रखना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, खांसी के उपचार में हमें परहेज करना बेहद ज़रूरी है। वैसे तो दोस्तों किसी भी प्रकार की कोई भी बीमारी यदि है तो हमें उस बीमारी के हिसाब से परहेज करना बेहद ज़रूरी होता है। दोस्तों, परहेज अगर हम करते हैं तो हमारी बीमारी जल्द ही ठीक हो जाती है। दोस्तों, खांसी के साथ साथ हमें चावल और ठंडी चीज़ों का सेवन करना घातक है। दोस्तों, चावल से हमारी खांसी के अंदर रेशा तैयार हो जाता है और दोस्तों जिससे हमें और ज़्यादा मात्रा में तकलीफ़ होने लगती है और हमें दूध और दही का सेवन भी करना नहीं चाहिए, ठंडी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। यदि हमें दूध पीने की इच्छा है तो दोस्तों उसमें थोड़ा अदरक, एक काली मिर्च और दोस्तों हरी इलायची का सेवन ज़रूर करें। आपको यदि दूध पीना है तो दूध में ये चीज़ें ज़रूर डाल करके इस्तेमाल करें, तो आपकी खांसी जल्द ही ठीक हो जाएगी। दोस्तों, काले बासे के, शहद के और अदरक के इस मिश्रण से आपकी खांसी जल्द ही ठीक हो जाएगी। और दोस्तों, यदि आपके शरीर पर कहीं भी किसी भी प्रकार की चोट है और वह ठीक नहीं हो पा रही है तो दोस्तों काले बासे का यह पौधा एक एंटीबायोटिक औषधि का काम भी करता है। दोस्तों, काले बासे के पत्तों को तोड़ करके रस निकालकर अपनी चोट पर लगाएं। यह जल्द ही आपको आराम करेगा। चोट के लिए यह एंटीबायोटिक औषधि का काम भी करती है। दोस्तों,
आपको स्वस्थ रहने के लिए अपने घरों में इस काले बासे के पौधे को ज़रूर लगाना चाहिए। दोस्तों, यदि हम किसी भी नर्सरी वाले के पास जाते हैं तो दोस्तों नर्सरी वाला इस पौधे को बड़ी ही आसानी से आपको दे देगा। और दोस्तों, आप अपने घर के गार्डन में या गमलों में इस पौधे को ज़रूर लगाएं। और दोस्तों, अपने घर के अंदर जितनी भी एंटीबायोटिक औषधियाँ दोस्तों और हमारी आयुर्वेदिक औषधियाँ हैं, उनको अधिक से अधिक मात्रा में अपने गार्डन में लगाओ दोस्तों, जिससे आपको अंग्रेज़ी दवाई खाने की ज़रूरत न पड़े। क्योंकि दोस्तों अंग्रेज़ी दवाई खाने से हमारी एक बीमारी ठीक होती है, लेकिन उसके साथ साथ दूसरी बीमारी शुरू हो जाती है। कारण है दोस्तों हमारी अंग्रेज़ी दवाई के अंदर केमिकल का प्रयोग होना। दोस्तों, वह केमिकल हमारी बॉडी को एक पार्ट को ठीक करती हैं, लेकिन दूसरे पार्ट को हमारा नुकसान पहुंचाती है। इसलिए हमें अंग्रेज़ी दवाई का कम से कम सेवन करना चाहिए। दोस्तों, यदि हम आयुर्वेदिक औषधियों का सेवन करेंगे तो हमारा शरीर हष्ट पुष्ट रहेगा और दोस्तों हमें किसी प्रकार की कोई भी हानि नहीं होगी। दोस्तों, आयुर्वेदिक औषधियों के अंदर जो गुण होते हैं वह हमारे शरीर को सिर्फ फ़ायदा देने वाले गुण ही होते हैं। लेकिन दोस्तों अंग्रेज़ी दवाइयों के खाने से हमें बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। आजकल किडनियों की बीमारी, हमारे लीवर की बीमारी और पथरियों की बीमारी हमारी ज़्यादा मात्रा में अंग्रेज़ी दवाई को खाने से ही हो रही है। दोस्तों, इसीलिए अपने घरों में, गमलों में, आसपास खेत खलियारों में हमें अपनी आयुर्वेदिक औषधियों को लगा करके अपने शरीर को स्वस्थ रखना चाहिए। दोस्तों, मैं तो कहता हूँ कि आपको साग सब्जी भी अपने खेतों में लगानी चाहिए। जो साग सब्जी हमारे बाज़ार में, मार्केट में आ रही है, वह दोस्तों केमिकल से लिप्त हैं और दोस्तों उनके अंदर यूरिया, डाया दोस्तों घातक दवाइयों का छिड़काव करके हमें वह सब्जियां मार्केट में बेच रहे हैं और हम उनको बड़े ही शौक़ से खा रहे हैं। दोस्तों, वह एक जहर है। जहर को खाने से हमारे शरीर के अंदर जहर ही होगा और दोस्तों हमारी उम्र का घटना भी एक यही कारण है जो हमें केमिकल वाली चीज़ें खाने को मिल रही हैं। और दोस्तों हमें दवाइयों का, जहरीली दवाइयों का जो छिड़काव वाली सब्जियां हैं वह खाने को मिलती हैं, जिसके कारण हमारे शरीर के अंदर किसी न किसी प्रकार की कोई न कोई कमी आती रहती है। इसीलिए दोस्तों आपको स्वस्थ रहने के लिए अपने घरों में साग सब्जी को ज़रूर लगाएं। दोस्तों, इससे आप स्वस्थ रहोगे और अपने घर की साग सब्जी होगी, जिससे आपके शरीर में किसी भी प्रकार के मिनरल्स, विटामिन और आयरन जैसी, कैल्शियम जैसी कोई भी कमी नहीं आएगी और आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। दोस्तों धन्यवाद। मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, इससे हर एक रोग की उपचार की औषधि आप तक पहुंचा सकूं। धन्यवाद।